अमरेली शहर में बिन अधिकृत रीते अनेक विस्तारों में પોતાની માલિકી હોવાનું દર્શાવી અને કબજો કરવાના બદ ઈરાદે સરકાર સામે રણશિંગુ પુકનાર બે વ્યક્તિઓને આખરે પોલીસે ધરપકડ કરેલી છે। આ બાબતે અમરેલી કલેક્ટર અને અમરેલી એસપીની વાહવાહી થઈ રહી છે। અડધાર અમરેલી શહેર પર કબજો કરવાના મનસૂબા ધરાવનાર શખ્સોએ અમરેલીના રાજમહેલ, વિદ્યાસભા ભવન, ગર્લ્સ હાઈસ્કૂલ, કલેક્ટર એસપી નિવાસ સ્થાનના સુખનિવાસ કોલોની સહિતના રાજાશાહી વખતના દસ્તાવેજો બનાવી જમીન કૌભાંડ કરવાના ઈરાદા પાર પાડે તે પહેલા જ પોલીસના હાથે આરોપીઓ પકડાઈ ગયેલા છે। શું હતું આ અડધા અમરેલી શહેરને કબજે કરવાનું કૌભાંડ, જોઈએ આ રિપોર્ટમાં। આ છે વડોદરાના મહારાજા સયાજીરાવ ગાયકવાડના સમયનો રાજમહેલ। આ છે અમરેલીના હજારો હેક્ટરમાં આવેલી વિદ્યાસભાની જમીન અને આ છે અમરેલી કલેક્ટર અને અમરેલી એસપી અમરેલીના નિવાસસ્થાન ધરાવતી સુખનિવાસ કોલોની। આવા અડધા અમરેલી શહેર પર કબજો કરવાના મનસૂબા ધરાવતા આ છે બે શખ્સો, યુસુફ મોતીવાલા અને વિનુભાઈ ભાડ। આ બંને શખ્સોએ કુલ મુખત્યાર કરી આપેલું છે વાપીના વલીભાઈ મેતર। વલીભાઈ મેતરના પરદાદા સ્વતંત્ર સેનાની હતા અને પૂર્વ વડાપ્રધાન જવાહરલાલ નહેરુ, ડૉક્ટર બાબા સાહેબ આંબેડકર, લોખંડી પુરુષ સરદાર વલ્લભભાઈ પટેલ સાથે મહારાજા સયાજીરાવ ગાયકવાડના વખતના અધિકારીના સહી સિક્કાઓ કરી બોગસ દસ્તાવેજો ઊભા કરીને વલી મેતરે આ અમરેલીના બે શખ્સોને કુલ મુખત્યાર કરી અડધા અમરેલી શહેરની જમીન પોતાના વારસામાં આઝાદી વખતે રાજાશાહીમાં આવેલી અને તે વખતની સરકારના પૂર્વ વડાપ્રધાન સાથે ગુજરાતના પ્રથમ મુખ્યમંત્રી ડૉક્ટર જીવરાજ મહેતા સહિતની ખોટી સહીઓ કરી અને 2008માં અમરેલી કલેક્ટર પાસે પોતાના વારસામાં મળેલી જમીન સરકારે પરત આપવા માંગ કરેલી હતી, જે અંગે અમરેલી કલેક્ટર અને અમરેલી એસપીએ તપાસ સોંપતા અમરેલી એસપીએ સીટની રચના કરી એએસપી પ્રેમસુખ ડેલુને તપાસ સોંપતા એફએસએલમાં આ પૂર્વ વડાપ્રધાન, પૂર્વ ગૃહમંત્રી સહિતની તમામ સહયોગ ખોટી ઠરી છે અને પોલીસે અલગ અલગ કલમો તળે ગુનો નોંધી બે આરોપી યુસુફ મોતીવાલા અને વિનુભાઈ ભાડને પકડી પાડેલા છે અને વલી મેતરને ઝડપી પાડવા પોલીસે ચક્રો ગતિમાન કર્યા હોવાનું એએસપી પ્રેમસુખ ડેલુએ જણાવેલું હતું। પહેલા તો આપ સભી પત્રકાર બંધુઓ મેરા હે નમસ્કાર। અમરેલી કે અંદર એક બહુત હી રોચક ઓર લગભગ પિછલે 20 સાલ સે એક જમીન સે સંબંધિત એક જો કોભાન ટાઈપ કે અંદર કુછ લોગો ને હે વો જાલી કાગજાત તૈયાર કરકે और ऐसा एक षड्यंत्र उन्होंने रचा है। मूलतः जो इस ये पूरी घटना है, ये षड्यंत्र है, इसके अंदर जो वली भाई सुलेमान भाई मेहतर है, मूलतः जो अमरेली के निवासी है और वर्तमान में वापी में रहते हैं, वो और उनके दो कुल मुख्तियार जिसमें से एक का नाम है यूसुफ भाई इस्माइल भाई मोतीवाला और एक विनोद भाई श्यामजी भाई, ये दोनों है वो अमरेली के रहने वाले। इन लोगों के द्वारा 2008 के अंदर जो माननीय कलेक्टर साहब है अमरेली उनके ऑफिस के अंदर एक है अर्जी दी गई थी और इनका ये कहना था कि गायकवाड़ इस्टेट जब था उस समय जो ये वली भाई सुलेमान भाई है इनके थर्ड जनरेशन के अंदर यानी पहले इनके जो दादाजी थे गोरा डोसा वो फ्रीडम फाइटर थे और फ्रीडम फाइटर होने की वजह से उनको है वो गायकवाड़ इस्टेट की तरफ से ज़मीन मिली थी। उसमें सबसे रोचक बात यह थी कि जो माननीय सुप्रीम कोर्ट है उनके पहले चीफ जस्टिस के भी उसके अंदर सिग्नेचर थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के भी सिग्नेचर थे और उसके अलावा जो वल्लभ भाई पटेल के भी है उसके अंदर साइन थे, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर भी के भी उसके अंदर सिग्नेचर थे और विभिन्न प्रकार के कागजों को उन्होंने इस तरह से तैयार किया था कुछ केमिकल के माध्यम से कि ये कागज है वो एकदम पुराने दिखे और उसी समय टाइप की 1903 के हैं, 1910 के हैं, 1940 के हैं, 1950 के, इस तरह से इन्होंने है वो उसी समय उसी प्रकार से जैसे कपड़े के ऊपर है, पुराने कागज़ के ऊपर है, इस प्रकार से इन्होंने डॉक्यूमेंट तैयार किए जिसपे गायकवाड़ स्टेट के जो उस समय के प्रांत अधिकारी थे या फिर उस समय गायकवाड़ स्टेट की जो विभिन्न प्रकार के स्टैम्प चलते थे उनको इन्होंने लगा कर और ये वाद है वो दायर किया था। तो ये बात जब जिला तकेदारी समिति के सामने आया तो इसके अंदर ये हुआ कि इसकी जो जांच है वो माननीय पुलिस अधीक्षक सर है वो इसके जांच करेंगे। तो उन्होंने एक एसआईटी के माध्यम से जब इनकी जांच की तो हमें सबसे ज़्यादा इसके अंदर बेनिफिट मिला फॉरेंसिक का। तो माननीय पुलिस अधीक्षक महोदय ने सभी जितने भी कागजात थे वो सरकारी पंचों की उपस्थिति में जो उन्होंने दावा किया था वो सब कागजात लेके और विभिन्न प्रकार की प्रश्नोत्तरी के माध्यम से है वो एफएसएल से इनकी है वो जांच करवाई। तो एफएसएल की जब जांच हुई तो एफएसएल में विभिन्न प्रकार की वैज्ञानिक पद्धतियों के माध्यम से यूवी रे है उनके माध्यम से कि जितने भी इनके ऊपर ये सब जो साइन किए गए हैं ये इंटरनेट के ऊपर से है वो कट कॉपी पेस्ट किए गए
उसके अलावा इसके अंदर है वो जितने भी स्टाम्प उनके ऊपर लगे वो पहले किसी दूसरे डॉक्यूमेंट्स के ऊपर थे और फिर उनको वहाँ से उतार कर और इन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर है इनको लगाया गया है। तो FSL की विभिन्न तकनीक की साइन की जो यूनिफॉर्मिटी है और साइन किस प्रकार से टूटा हुआ है, इन सब चीज़ों के आधार पर FSL की हमारे पास रिपोर्ट आई और FSL की जो रिपोर्ट थी उसमें क्लियर ये साबित हो गया कि जितने भी ये डॉक्यूमेंट है ये सब फोर्ज्ड है और इनको गलत रूप से है वो तैयार किया गया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें ये थी कि इसमें लगभग अमरेली की आधी से ज़्यादा ज़मीन जिसमें साकबाजी मार्केट है, अमरेली का जो वो एयर स्ट्रिप है और माननीय जो यहाँ पर अमरेली के अंदर जो सेशन कोर्ट है वो कलेक्टर साहब की जो ऑफिस है, माननीय SP साहब की जो ऑफिस है, उन सभी ऑफिस और इनके जो सुख निवास जो कॉलोनी है उनके सबके आवास, हमारी जो पुलिस लाइन, ये सभी ज़मीन के ऊपर इन लोगों ने दावा किया था और ये कागजात रखे थे और ये कह रहे थे कि जो गायकवाड़ इस्टेट से हमें जो ज़मीन मिली है वो ज़मीन है उनकी, हमने सरकार को लीज पर दे रखी थी और ये जो लीज है वो 2000 कुछ ज़मीन की और 2017 के अंदर लीज खत्म हो गई, कुछ की 2021 के अंदर, तो सरकार हमारी लीज का या तो नवीकरण करके हमें बाज़ार रेट से जो भी पैसा है वो पैसा दे, अदरवाइज हमारी ज़मीन है वो वापस लौटाए। तो ये जो थी इसके अंदर ये तीन लोग है, वो वली भाई, सुलेमान भाई और मेहतर और यूसुफ भाई, इस्माइल भाई मोतीवाला और विनोद भाई श्यामजी भाई, ये लोग थे शामिल। और इसके अलावा भी कुछ लोग है इसके अंदर शामिल थे जिसके अंदर कुछ बड़े बिल्डर्स भी है वो शामिल हैं। तो हम इसका इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, अभी तक हमने दो लोगों को है वो अरेस्ट किया है, एक तो विनोद भाई को और एक है वो यूसुफ भाई को। ये यूसुफ भाई है वो कई बार है वो विदेश में भी, ये अधिकतर इनकी यात्राएं होती रहती है, ये विदेश में भी रहते हैं, लेकिन कल है वो पुलिस ने इनको है वो अरेस्ट है वो कर लिया है और आगे की जितनी भी इसकी तपास है, इन्वेस्टिगेशन है, वो सिटी पुलिस स्टेशन के अंदर जो वहाँ के PI है खेर, उनको है वो हमने तपास सौंपी है। और सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है हमारे पक्ष के अंदर वो ये है कि FSL की जो रिपोर्ट है उसमें ये साबित हुआ है कि जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो फॉल्ट है। तो अमरेली की जो जनता थी और ये लोग है वो लंबे समय से अमरेली के अंदर ऐसे कह रहे थे कि ये सब ज़मीन है वो हमारी, आपको खाली करनी पड़ेगी, तो उनको हमने प्रयास किया है कि इस तरह से इन लोगों ने ये डॉक्यूमेंट गलत तैयार करके और जनता को जो परेशान किया है ताकि ये लोग है कानून के शिकंजे के अंदर है वो आए। और आगे भी हम जो भी लोग इसके अंदर शामिल थे, इसको भांड के अंदर, षड्यंत्र के अंदर, हम उन सबको है वो धीरे धीरे सबको हम जैसे ही हमारे सामने पूर्ण तथ्य आएंगे, एविडेंस आएंगे, हम उनको भी है वो अरेस्ट करेंगे और समय समय पर हम आपको और भी जो सूचना होगी हम आपको भी देते रहेंगे। तो राजमहल है, राजमहल में उनके शामिल है? राजमहल देखो, इन्होंने न केवल ये, इन्होंने खूब सारे डॉक्यूमेंट पेश किए हैं, ठीक है। इसमें हमें एग्जैक्ट मुझे नहीं पता कि राजमहल की ज़मीन है वो इसके अंदर शामिल है कि नहीं है, लेकिन इन्होंने लगभग आधी जो राजकमल चौक से इस साइड वाली जो जितनी भी ज़मीन है उस लगभग पूरी ज़मीन के अंदर है इन्होंने टीका नंबर और जो शेरी नंबर है वो सब लगा के है इन्होंने दिया है कि ये सब ज़मीन है हमारी। इन्होंने खूब सारे जो डॉक्यूमेंट है वो एक बड़ा बक्से जितने डॉक्यूमेंट है वो ये लोग मतलब तैयार कर रहे हैं और इनको ये आइडिया है वो इनके अंदर लगता है कि काफ़ी लोग हैं वो शामिल है इसके।